सो हेलो व्यूवर्स, कैसे हैं आप सभी। उम्मीद करता हूं कि आप सब ठीक होंगे। सो जी, वीडियो ना आने की सबसे बड़ी वजह ये है कि बर्ड जो हैं वो बीमार होना स्टार्ट हो चुके थे। सो उसका जो है मैंने जो देखा है और रिसर्च की है, सो ये जी पता चला कि बर्ड जो है अचानक क्यों बीमार होते हैं और फिर जो है वो सर्वाइव भी नहीं कर पाते। सो जी इसीलिए ये वीडियो जो है वो लेट आई है, क्योंकि इसके पीछे जी 6 दिन की जो है वो रिसर्च है। सो ये वीडियो आपने कंप्लीट देखनी है, चैनल को भी आपने सब्सक्राइब करना है। सो वो जिन लोगों के आउटडोर शेड है या कोई भी जो है शेड में ऐसी जो है वो विंडो है